दिस इज निशु देसवाल, इंडिया का नंबर 1 ट्रैक्टर स्टंट किंग। लेकिन बीच में इस भाई का एक्सीडेंट हो गया और उसमें इनकी जान चली गई। लेकिन इनकी एक ट्रैक्टर है जॉन डियर, जिसे इनकी जनता टोचन किंग के नाम से जानती है। और भाई लोग, मैं आपसे कहूँ कि टोचन किंग भाई के इशारे पे चलती थी, तो क्या आप मेरे बात पर विश्वास करोगे? ऑफ कोर्स नहीं करोगे। तो चलिए फटाफट मैं आपको एक वीडियो क्लिप दिखाता हूँ, जिसे देखने के बाद आपको विश्वास करना ही पड़ेगा। लेकिन उसे देखने से पहले आज भी जो भाई निशु भाई को दिल से चाहते हैं वे सभी लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों, आप जरा ये वीडियो देखो जहाँ पर ये जॉन डियर हार रही थी, लेकिन फिर देखो भाई ने क्या किया, उसके बाद जॉन डियर जीतने लगी। वैसे आप इस बारे में क्या कहना चाहोगे, कमेंट में